हेलो एवरीवन, वेलकम टू समता एजुकेशन ट्रस्ट। दिस इज नीलम, योर मेंटर फॉर इंग्लिश। एंड आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेंटेंस कनेक्टर्स। बात करें इस क्वेश्चन की, इसमें आपको दो सेंटेंसेस या थ्री सेंटेंसेस दिए गए होते हैं एंड उन सेंटेंसेस को आपको कनेक्ट करना होता है विद द हेल्प ऑफ गिवन ऑप्शंस। मतलब कि आपके पास 5 ऑप्शंस होते हैं एंड उन 5 ऑप्शंस में आपके पास 5 वर्ड्स होते हैं एंड वो वर्ड्स कनेक्टर्स होते हैं, कंजंक्शन होते हैं। मतलब ऐसे वर्ड्स होते हैं जो दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करते हैं। विद द हेल्प ऑफ दिस ऑप्शंस आपको उन दो या गिवन 3 सेंटेंस या जितने भी सेंटेंस होते हैं उन्हें कनेक्ट करना होता है। Let's see the direction. In the question given below, two statements are given which are grammatically correct. मतलब आपको दो sentences दिए गए हैं क्वेश्चन में एंड दोनों सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट है एंड मीनिंगफुल भी है। Connect them by choosing the word given below the statements in the best possible way without changing the intended meaning. And हमें क्या करना है, जो दो given sentence है उन्हें connect करना है with the help of given options. and जो connection होगा वो connection grammatically एंड कंटेक्चुअली बिल्कुल सही होना चाहिए। मतलब कि एक मीनिंगफुल सेंटेंस फॉर्म होना चाहिए गिवन दोनों सेंटेंसेस को कनेक्ट करने के बाद। चूज द बेस्ट पॉसिबल वर्ड एज योर आंसर according from the options to form a correct and coherent sentence. So let's see. So here is your first question and as you can see two sentences has been given with 5 options and हमें इनमें से एक ऑप्शन चूज करना है। मतलब हमारा जो आंसर होगा ये कोई एक वर्ड होगा जिससे ये दोनों सेंटेंसेस बिल्कुल ग्रामेटिकली सही कनेक्ट होंगे एंड एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनेगा। सो लेट्स सी। बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस। बिल मतलब किसी पर्सन का नाम है एंड कहा जा रहा है हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस कि पुलिस उसे ट्रबल कर रही थी। मतलब शायद उसने कोई गलती कर दी हो, कोई क्राइम कर दी हो, इस वजह से पुलिस उसके पीछे पड़ी थी या उसका इन्वेस्टिगेशन शुरू था। इस तरीके से कुछ बात यहां पर की जा रही है। एंड सेकंड में बोला जा रहा है ही अर्न्स एन ऑनेस्ट पेनी दिस डेज बाय ड्राइविंग अ वैन। पहले सेंटेंस में बात की जा रही है कि वो ट्रबल में था विद द पुलिस एंड सेकंड में बात की जा रही है कि ही अर्न्स ऑनेस्ट पेनी मतलब ऑनेस्ट तरीके से वो अपना पैसा या अपनी जो भी लाइवलीहुड है वो कमा रहा है। यहाँ पर इन दोनों सेंटेंसेस को हमें कनेक्ट करना है ताकि दोनों सेंटेंस को कनेक्ट करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस फॉर्म हो पाए। लेट्स सी फर्स्ट ऑप्शन। बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस बट ही अर्न्स। यहां पर ये कोई कनेक्शन नहीं बन पा रहा है बट से। देन एंड बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस एंड ही अर्न्स। या तो हम इस वर्ड को यहां पर न लगाते हुए स्टार्टिंग में भी लगा सकते हैं क्योंकि कनेक्टर जरूरी नहीं है कि दो सेंटेंस के बीच में हो, फर्स्ट सेंटेंस के स्टार्टिंग में भी हो सकता है। एंड से भी यहां पर कोई कनेक्शन नहीं बनेगा। बिकॉज मतलब हिंदी में होता है क्योंकि। यहाँ पर क्योंकि बिल हैज बीन ट्रबल विद द पुलिस ही हंस, नहीं, यहाँ पर कोई सेंस नहीं बन रहा है। या इसके बाद भी इस वर्ड को यहाँ कनेक्ट किया जाए, बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस बिकॉज ही अर्न्स ऑनेस्ट पेनी, नहीं, यहाँ भी कोई सेंस नहीं बन पा रहा है कि वो पुलिस ट्रबल में था क्योंकि वो ऑनेस्ट पेनी कमाता है, नहीं। तो यहाँ पर भी ये ऑप्शन भी सुटेबल नहीं है, फिट नहीं हो रहा है। नेक्स्ट, दो बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस he earns an honest penny these days by driving a van. शायद ये ऑप्शन हो सकता है दो मतलब होता है हालांकि कि वो ट्रबल में था, वो ऑनेस्ट पेनी कमाता है इन दिनों। एंड लास्ट देखते हैं, ऑल्दो बिल हैज बीन इन ट्रबल विद द पुलिस ही अर्न्स एन ऑनेस्ट पेनी दिस डेज। यहाँ पर सही ऑप्शन नंबर ई होगा, ना कि जो होगा। ऑल्दो हालांकि वो ट्रबल में था लेकिन फिर भी, इसका मतलब होता है हालांकि लेकिन फिर भी वो ऑनेस्ट पेनी अर्न कर रहा है दिस डेज। यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मम्मी चुप रहे ना। So let's check, guys. I did manage to get into one mini bus. मतलब वो मिनी बस में चढ़ पाई या मैनेज कर पाई मिनी बस में एंटर करना, या एंटर किया उसने मिनी बस में, बट इट ब्रोक डाउन ऑन द वे टू द होटल। बट इट ब्रोक डाउन मतलब होता है कोई चीज फेल हो जाती है वर्क करने में, या इसे हम कह सकते हैं स्टॉप फंक्शनिंग। ये एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है स्टॉप फंक्शनिंग, फंक्शन करना बंद कर देना या फेल हो जाना, इसे हम कहते हैं ब्रेक डाउन या ब्रोक डाउन ऑन दी वे टू होटल। सेकेंड सेंटेंस है देयर वॉज नॉट वन एयर कंडीशन रूम ऑन दी टूर। एक भी एयर कंडीशन रूम नहीं था टूर में। एंड देयर वर नॉट इनफ मिनी बसेस फॉर ऑल दी पैसेंजर्स। सो यहां पर अगर बात करें, ये दोनों सेंटेंसेस को कनेक्ट कर रहा है। एंड यहां पर पहले बात की जा रही है एयर कंडीशन की एंड देन बात की जा रही है मिनी बसेस की। सो अब फर्स्ट सेंटेंस यहां पर ये होना चाहिए देयर वॉज नॉट वन एयर कंडीशन रूम। सो फर्स्ट सेंटेंस हम इसे बनाएंगे क्योंकि यहाँ पहले एयर कंडीशन की बात की जा रही है। एंड अगर इस सेंटेंस के बाद हम इसे कनेक्ट करें तो कोई कनेक्शन नहीं बन पाएगा क्योंकि इस सेंटेंस में सिर्फ और सिर्फ मिनी बस की बात की जा रही है। सो पहले एयर कंडीशन नहीं आएगा यहाँ पर। सो फर्स्ट सेंटेंस हम इसे बनाएंगे एंड सेकेंड सेंटेंस हम इसे यहाँ पर करेंगे कंसिडर। सो बन कैसे जाएगा यहाँ पर, देयर वॉज नॉट वन एयर कंडीशन रूम ऑन द टूर एंड देयर वर नॉट इनफ मिनी बसेस फॉर द पैसेंजर्स। फिर देखते हैं यहां पर अगर हम धो फिट करें, धो आई डिड मैनेज टू गेट इनटू, धो तो यहां पर नहीं हो पा रहा है कनेक्ट। नेक्स्ट देखते हैं एंड भी नहीं हो पाएगा। मतलब यहां बोला क्या जा रहा है कि एक भी एयर कंडीशन रूम नहीं था एंड एक भी मिनी बसेस मतलब इनफ मिनी बसेस नहीं थी सारे पैसेंजर्स के लिए। मतलब पैसेंजर्स बहुत ज्यादा थे एंड मिनी बसेस बहुत कम थी। तो यहां बोला जा रहा है कि मिनी बसेस बहुत कम थी, फिर भी मैं उस मिनी बस में बैठने के लिए मैनेज कर पाई, मतलब किसी तरीके से उस मिनी बस में बैठने के लिए मैं मैनेज कर पाई। सो यहाँ पर इस सेंटेंस के बाद ये सेंटेंस आएगा। सो इनफ मिनी बसेस फॉर द पैसेंजर्स बट आई डिड मैनेज, बट तो नहीं होगा यहाँ पर। स्टिल मतलब फिर भी, कि इनफ मिनी बसेस नहीं थी सारे पैसेंजर के लिए, स्टिल मैं किसी तरह से उस मिनी बस में बैठने के लिए मैनेज कर पाई। सो यहाँ पर ये स्टिल बिल्कुल सही ऑप्शन जा रहा है एंड हाउएवर भी नहीं होगा। सो हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी। एंड यहाँ पर कनेक्शन ऐसे फॉर्म हो रहा है कि फर्स्ट हमें इस सेंटेंस को कंसिडर करना है एंड यहाँ पर ये स्टिल वर्ड होगा एंड देन हमारा यहाँ पर ये सेकेंड सेंटेंस मतलब ऊपर वाला सेंटेंस आएगा। सो एक बार मैं फिर से बता रही हूँ, देयर वॉज नॉट वन एयर कंडीशन रूम ऑन द टूर एंड देयर वर नॉट इनफ मिनी बसेस फॉर ऑल द पैसेंजर्स। फिर आएगा यहाँ पर स्टिल से कनेक्ट करेंगे इस सेंटेंस को, स्टिल आई डिड मैनेज टू गेट इनटू वन मिनी बस बट इट ब्रोक डाउन ऑन द वे टू द होटल। सो आई होप सारी चीजें क्लियर है एंड आपको समझ में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
So let's check, guys. Without the about sponsorship retrovirus sorry retrovirus presence now. सेकेंड सेंटेंस है यू माइट नॉट हैव बीन बॉर्न. मतलब यहाँ बोला जा रहा है कि इस रेट्रो वायरस के बिना आपका बर्थ मतलब आप बॉर्न नहीं हुए होते थे. इस तरीके की बात की जा रही है. ये रेट्रो वायरस है, ये बॉडी में इंसर्ट किया जाता है एंड फिर कुछ प्रोसेस या किसी पर्टिकुलर वायरस के लिए या डीएनए में कुछ यहाँ पर इसे इंजेक्ट किया जाता है. तो ये एक तरीके का वायरस होता है. सो यहाँ पर बोला जा रहा है कि विदाउट ये वायरस आप बॉर्न नहीं हुए होते. तो देखते हैं यहाँ पर बात करें अगर इस नेवरथलेस की, तो इसका मीनिंग होता है इन स्पाइट ऑफ दैट, या इसका मीनिंग और भी होता है हाउएवर, या इसका मीनिंग स्टिल भी होता है, या बट या येट की तरह भी इसे यूज किया जाता है. सो नेवरथलेस के बहुत सारे मीनिंग होते हैं. नेक्स्ट इज हाउएवर, नो सूनर, देयरफॉर एंड फर्दर मोर. सो यहाँ पर देखते हैं कनेक्ट करके. नेवरथलेस विदाउट अबाउट स्पॉन्सरशिप रेट्रोवायरस प्रेजेंस नाउ यू माइट नॉट हैव बीन बॉर्न. सो यहाँ पर अगर बात करें इस नेवरथलेस की, तो यहाँ पर कनेक्शन फॉर्म हो सकता है कि हाउएवर विदाउट अबाउट स्पॉन्सरशिप रेट्रोवायरस प्रेजेंस नाउ यू माइट नॉट हैव बीन बॉर्न. मतलब अगर ये वायरस नहीं होता तो आप बॉर्न भी नहीं होते. तो यहाँ पर ये सही जा रहा है. देन नेक्स्ट इज हाउएवर विदाउट द स्पॉन्सरशिप रेट्रोवायरस प्रेजेंस नाउ यू माइट नॉट हैव बीन बॉर्न. सो यहाँ पर ये भी सही जा रहा है क्योंकि नेवरथलेस का मीनिंग भी ऑलमोस्ट हाउएवर होता है, लेकिन इसका जो रियल मीनिंग है, मेन मीनिंग होता है, ये होता है इन स्पाइट ऑफ दैट. नो सूनर तो बिल्कुल नहीं होगा, देयरफॉर भी नहीं होगा, एंड फर्दर मोर भी यहाँ पर एलिमिनेट हो जाएगा. सो यहाँ या तो नेवरथलेस होगा या तो हाउएवर. सो यहाँ पर हाउएवर भी एलिमिनेट कर देंगे क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है इन स्पाइट ऑफ दैट विदाउट स्पॉन्सरशिप रेट्रोवायरस, उसके बिना आपका बर्थ नहीं हुआ होता. सो हमारा जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दैट इज नेवरथलेस. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. सो गाइज यहाँ पर शायद कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगा. नेवरथलेस का जो मीनिंग है ये होता है, एंड ये जो मैंने यहाँ पर लिखे गाइज, ये इसके सिनोनिम्स होते हैं. मतलब इसके सिमिलर वर्ड्स मिलते जुलते, एंड मेन मीनिंग जो है यहाँ पर इंस्पाइट ऑफ दैट है. इसी वजह से ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ एलिमिनेट होता है. सही ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए निकल के आएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं.
So let's check, guys. Thunderstorms brought the first significant rainfall in week to the UK. Thunderstorm मतलब आंधी तूफान जो होता है हिंदी में अगर कहे तो फर्स्ट सिग्निफिकेंट रेनफॉल आई कहाँ पर यूके में. एंड सेकंड बोला जा रहा है बेलफास्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एक प्लेस होती है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, रिसीव्ड 88.2 mm इन अ मैटर ऑफ आवर्स. मतलब कि कुछ आवर्स में ही 88.2 mm बारिश वहां पर हुई. मोर देन द रीजन्स मंथली जुलाई एवरेज. सो यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो यहाँ पर एक इवेंट की बात की जा रही है कि यहाँ पर ये इतनी रेन आई. एंड यहाँ पर इस फर्स्ट सेंटेंस की बात करें तो ये जो सेंटेंस है यहाँ पर मतलब किसी प्रोग्रेसिव एक्शन की बात की जा रही है कि थंडरस्टॉर्म ने फर्स्ट सिग्निफिकेंट रेनफॉल लाई. सो यहाँ पर ये एक इवेंट जो हुआ एंड यहाँ पर ऐसा इवेंट जो प्रोग्रेसिव है, जो प्रोग्रेस में है. सो यहाँ पर देखते हैं हम कनेक्शन एज से. सो देखते हैं यहाँ पर शायद एज स्टार्टिंग में लगा के देखेंगे. एज थंडरस्टॉर्म्स ब्रॉट द फर्स्ट सिग्निफिकेंट रेनफॉल इन वीक्स टू द यूके, बेलफास्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट रिसीव 82 पॉइंट इन अ मैटर ऑफ आवर्स मोर देन रीजन मंथली जुलाई एवरेज. यस, एज से यहाँ पर कनेक्ट हो रहा है. अगर इस एज को हम यहाँ पर प्लेस करें, अगर इस एज को यहाँ पर प्लेस करें तो थंडरस्टॉर्म ब्रॉट द फर्स्ट सिग्निफिकेंट रेनफॉल इन द वीक्स टू द यूके एज बेलफास्ट इंटरनेशनल. नहीं, यहाँ पर ये कनेक्ट नहीं हो पाएगा. एंड आप इस ये जो कनेक्टर्स ऑप्शन में दिए गए हैं इन्हें आप कहीं पर भी कनेक्ट करते हो, स्टार्टिंग में भी कर सकते हो या मिडिल में भी कर सकते हैं. इफ का देखते हैं. इफ मतलब अगर, सो इफ का तो यहाँ पर कोई यूज ही नहीं है. बिकॉज थंडरस्टॉर्म ब्रॉट फर्स्ट, बिकॉज बेलफास्ट इंटरनेशनल नहीं, यहाँ पर भी कोई रिलेशन, कोई किसी चीज का रीजन नहीं दिया जा रहा है. बिकॉज हम किसी चीज के रीजन को देने के लिए बोलते हैं. एंड यहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट की बात की जा रही है कि रेनफॉल की वजह से यहाँ पर 88.2 mm की बारिश हुई है. सो भी नहीं होगा. सो यहाँ जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दैट इज एज. एंड यहाँ पर ये स्टार्टिंग में ही कनेक्ट होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. So let's check, guys. I live only a few blocks from work. इसका मतलब क्या हो रहा है कि वर्क प्लेस से मेरा जो रहने की जो प्लेस है वो बहुत कम है, मतलब फ्यू ब्लॉक्स अवे ही है, ज्यादा दूर नहीं है. आई वॉक टू वर्क एंड एंजॉय इट. इसीलिए मैं अपने वर्क प्लेस पे वॉक करके जाता हूँ एंड मैं उसे एंजॉय भी करता हूँ. जो मैं घर से वर्क प्लेस पर जो वॉकिंग करता हूँ, वर्क प्लेस तक जो वॉकिंग करता हूँ उसे एंजॉय भी करता हूँ, ऐसा सेंस बन रहा है यहाँ पर. सो लेट्स सी नाउ दैट. यहाँ पर देखते हैं अगर हम यहाँ नाउ दैट यूज करें. नाउ दैट आई लिव ओनली अ फ्यू ब्लॉक्स फ्रॉम वर्क, आई वॉक टू वर्क एंड एंजॉय इट. हाँ, कनेक्शन तो फॉर्म हो रहा है. लेट्स सी अदर ऑप्शंस टू. rather than यहाँ पर बिल्कुल फिट नहीं होगा. rather than I live नहीं, I live only a few blocks from the work. यहाँ पर cause and effect रिलेशनशिप है कि क्योंकि मेरा ऑफिस घर से बहुत पास में है, few blocks अवे ही है, इसलिए मैं वॉक करके जाता हूँ. सो यहाँ पर rather than नहीं आएगा क्योंकि यहाँ रीजन दिया जा रहा है.
मतलब कि कोई कॉज है, उसका इफेक्ट क्या हो रहा है कि मुझे वॉक करना पड़ रहा है। कॉज ये है कि मेरा ऑफिस बहुत पास है घर से, एंड इफेक्ट ये है इसलिए मैं वॉक करके जाता हूँ। सो इवन दो नहीं होगा, ओनली इफ भी नहीं, नन ऑफ दिस भी नहीं। सो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा नाउ दैट, क्योंकि मेरा ऑफिस बहुत पास है, फ्यू ब्लॉक्स अवे ही है, इसलिए मैं वॉक करके जाता हूँ एंड मैं उसे एंजॉय भी करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो लेट्स चेक गाइस, द फ्लोर हैड बीन वैक्स्ड। फ्लोर को वैक्स्ड किया गया है, मतलब फ्लोर को एक वैक्स से कवर किया जाता है ताकि वो उसकी शाइन बढ़ जाए, पॉलिश किया जाता है। एंड द फर्नीचर गॉट पॉलिश्ड बाय आफ्टरनून। द हाउस स्पार्कल्ड, स्पार्कल मतलब चमक रहा था, बट इन एन एम्प्टी काइंड ऑफ वे। सो देखते हैं, फर्स्ट इज वंस। वंस, अगर वंस को यहां पर हम कनेक्ट करें, वंस द फ्लोर हैड बीन वैक्स्ड and the furniture got polished by afternoon, the house sparkled but in an empty kind of way. Yes, ये सही जा रहा है ऑप्शन। as the floors had been waxed and furniture got polished by afternoon, the house as नहीं, यहाँ पर बात क्या की जा रही है कि जब फ्लोर की वैक्सिंग हो गई, वैक्स कर दिया गया एंड फर्नीचर को पॉलिश कर दिया गया, उसके बाद जो हाउस था वो स्पार्कल होने लग गया, मतलब चमकने लग गया इन एन एम्प्टी काइंड ऑफ वे। सो ये फर्स्ट एक्शन होने के बाद ये एक्शन हो रही है। सो एज तो नहीं आएगा, व्हेन भी नहीं आएगा। यहाँ पर व्हेन का मतलब होता है जब, तो उसी टाइम पर नहीं। ये फ्लोर को जब वैक्स किया गया एंड फर्नीचर को पॉलिश किया गया, उसके बाद ये हाउस स्पार्कल कर रहा था। एंड वेरेवर मतलब जहां भी, तो ये बिल्कुल नहीं होगा। एंड ई भी नहीं। सो यहाँ पर वंस होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होगा कि ये वंस क्यों, क्योंकि वंस का मीनिंग हमको पता है, ये होता है at some time in the past। सुना होगा आपने once upon a time, मतलब किसी पास्ट टाइम की बात की जा रही है। या तो once का सेकेंड मीनिंग होता है on one occasion for one time only, किसी एक टाइम के लिए, या एक बार कहते हैं ना, वंस आई वेंट टू माई फ्रेंड, की एक बार मैं अपने फ्रेंड के यहाँ गई थी, इस तरीके से। सो ये गाइस एडवर्ब की तरह जब यूज होता है तब इसका मीनिंग ये होगा, आइदर ये या तो ये होता है। लेकिन यहाँ पर मैंने कहा था आपसे स्टार्टिंग में कि ये सारे जो दिए गए होंगे ये आपको कनेक्टर्स दिए गए होंगे, एंड कनेक्टर्स का ही दूसरा नाम होता है कंजंक्शन। कंजंक्शन मतलब जोड़ने वाले शब्द, ऐसे शब्द जो दो सेंटेंसेस को या दो वर्ड्स को जोड़ते हैं। एंड जब ये वंस कंजंक्शन की तरह काम करता है तब इसका मीनिंग जो होगा ये होता है एज सुन एज।
इसका मीनिंग होता है एज सुन एज। सो या तो इसका और एक मीनिंग बनता है व्हेन। तो यहां पर बात यही की जा रही है कि जैसे ही फ्लोर को वैक्स किया गया एंड फर्नीचर को पॉलिश किया गया, हाउस स्पार्कल करने लग गया। सो एज सुन एज मतलब जैसे ही। सो हमारा इसीलिए करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए। एंड यहां पर ये जो होगा वंस, ये स्टार्टिंग में ही कनेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो लेट्स चेक। द मैन गोज टू द पार्क एवरी संडे, कि जो मैन है ये हर संडे पार्क में जाता है। एंड सेकेंड, ही लव्स वॉचिंग द डक्स इन द लेक। सो यहाँ पर ये जो एक्शन है पार्क में जाने की, इसका रीजन यहाँ पर बताया जा रहा है कि क्यों जाता है। बिकॉज ही लव्स वॉचिंग डक्स, उसे डक्स देखना अच्छा लगता है, लेक में जो डक्स होते हैं। सो यहाँ पर इस एक्शन का रीजन बताया जा रहा है कि वो एक्शन क्यों कर रहा है इस चीज के लिए। सो लेट्स सी। अंटिल, अंटिल मतलब जब तक नहीं होगा, वंस नहीं होगा। एज हो सकता है, द मैन गोज टू द पार्क एवरी संडे एज ही लव्स। यहाँ पर एज को अगर कनेक्ट कर दिया जाए तो ये दोनों सेंटेंसेस का कनेक्ट बिल्कुल मीनिंगफुल बन रहा है। एज ही लव्स वॉचिंग द डक्स इन द लेक, यस हो सकता है। ऑल्दो मतलब हालांकि, यहाँ पर नहीं होगा। एंड नन ऑफ द अबव भी यहाँ पर आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो लेट्स चेक गाइस. डेप्ट, डेप्ट मतलब क्या होता है? कर्ज. डेप्ट ridden JP Infratex insolvency proceedings will continue for now as the Allahabad bench of NCLT has posted the matter for hearing on 21st May. So यहाँ पर एक बात की जा रही है. एंड नेक्स्ट, लीड लेंडर IDBI sought extension of bankruptcy process beyond the deadline that expired on Monday. सो दिखेंगे यहाँ पर विल कंटिन्यू. सो फर्स्ट यहाँ पर ये एक्शन हुई है. ये दोनों अलग अलग चीज है, लेकिन यहाँ पर ये फर्स्ट, यहाँ पर ये चीज हुई है क्योंकि यहाँ बोला जा रहा है इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग कंटिन्यू फॉर नाउ एज इलाहाबाद. सो ये कंटिन्यू रहेगी. एंड यहाँ पर मतलब ये फर्स्ट एक्शन ये हुई है, बाद में ये हुआ है. तो लिखते हैं यहाँ पर सेकेंड सेंटेंस पहले आएगा एंड देन यहाँ पर ये आफ्टर आएगा. एंड देन इस फर्स्ट सेंटेंस को यहाँ पर कनेक्ट किया जाएगा. लीड लेंडर IDBI sought extension of bankruptcy process beyond the deadline that expired on Monday after debt ridden JP Infratex insolvency proceeding will continue now as Allahabad bench of NCLT has posted the matter for hearing on May 21. So यहाँ पर आफ्टर से हमारा कनेक्शन बिल्कुल बन पा रहा है. सिंस तो नहीं होगा, बिकॉज भी नहीं होगा एंड भी नहीं. सो यहाँ जो हमारा सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए. सॉरी, शायद मैंने ये कह दिया आपको. एक्चुअली देयर इज अ लॉट ऑफ डिस्टर्बेंस हियर, उस वजह से शायद मैं थोड़ा डिस्ट्रैक्टेड. शायद मैंने ये कह दिया कि फर्स्ट ये एक्शन हुई है, फर्स्ट ये हुई होगी. यहाँ पर ये फर्स्ट ये हुई है एंड बाद में ये हुई है, इसलिए हम इसे कनेक्ट कर पहले इस सेंटेंस को बना रहे हैं कि लीड लेंडर IDBI को ये जो भी चीजें एक्सटेंशन मिला हुआ है, कब मिला है? इस चीज के होने के बाद में. आफ्टर डेब्ट ridden JP इंफ्रास्ट्रक्चर विल कंटिन्यू फॉर नाउ एज इलाहाबाद बेंच ऑफ NCLT has posted the matter for hearing on May 21. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. सो लेट्स चेक. यहाँ पर बोला जा रहा है द इम्प्रूवमेंट कम्स ऑन द बैक ऑफ अ रिक्वायरमेंट फॉर सब्सक्राइबर टू मेक मिनिमम रिचार्जेस विच वीडेड आउट लो क्वालिटी सब्सक्राइबर्स. एंड सेकेंड में बोला जा रहा है द कंपनी हैज बीन सेइंग दैट दिस हैज अ बेटर देन एक्सपेक्टेड इम्पैक्ट on its revenue profile. Hardly anyone had factored in the impact to be as meaningful. So यहाँ पर इन दोनों सेंटेंस को कनेक्ट करें तो मोर ओवर मतलब किसी चीज को ऐड करने के लिए यूज किया जाता है किसी बात को. सो यहाँ पर मोर ओवर नहीं होगा. वाइल मतलब जबकि बिल्कुल हो सकता है. द इम्प्रूवमेंट कम्स ऑन द बैक ऑफ अ रिक्वायरमेंट फॉर सब्सक्राइबर टू मेक मिनिमम रिचार्जेस विच वीडेड आउट लो क्वालिटी सब्सक्राइबर. वाइल
द कंपनी, यहाँ पर अगर वाइल को कनेक्ट करें, वाइल द कंपनी हैज बीन सेइंग दैट दिस हैज अ बेटर देन एक्सपेक्टेड इम्पैक्ट ऑन रेवेन्यू, यस। सो वाइल यहाँ पर बिल्कुल कनेक्ट कर सकता है। ऑल्सो एंड नॉर भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, एंड नन ऑफ दिस भी यहाँ पर नहीं होगा। सो यहाँ पर जो कनेक्शन फॉर्म होगा वो होगा वाइल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, so let's check guys. The ICICI Bank Limited shares have studied around the rupees 400, okay, सही है, 400 mark in the recent months. Investors seem to be assuming major skeletons are already out of the bag. एंड यहाँ बोला जा रहा है इट्स स्टिल अर्ली डेज टू एक्सपेक्ट एनी फायरवर्क्स। तो यहाँ पर ये दोनों जो स्टेटमेंट्स है ये दोनों अपोजिट दिखाई दे रहे हैं। सो यहाँ देखते हैं हेंस किसी चीज का रिजल्ट या किसी चीज का कॉज नहीं दिया जा रहा है, सो ये एलिमिनेट हो जाएगा एज यहाँ पर कोई रीजन भी नहीं दिया जा रहा है। ऑन अदर हैंड बिल्कुल कहा जा सकता है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि इन्वेस्टर्स अज्यूम कर रहे हैं मेजर स्केलेटन्स आर ऑलरेडी आउट ऑफ द बैग। ऑन अदर हैंड इट्स स्टिल अर्ली डेज टू एक्सपेक्ट एनी फायरवर्क्स। तो यहाँ ऑन अदर हैंड बिल्कुल कनेक्ट कर सकता है दोनों सेंटेंस को, क्लियरली तो नहीं होगा एंड नन ऑफ दिस भी नहीं। सो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आई होप गाइस सारी चीजें क्लियर है। सो थैंक यू वेरी मच।